करण को करण और अर्जुन को अर्जुन कैसे ना बोलूं? अरे बाबा वो करण अर्जुन ही थे रे बाबा। इधर उधर क्या देख रहा रे? वो करण अर्जुन ही थे बोला ना। कौन बोल रही हो भाई? कौन बोल रही हो रे? मैं बोल रहा हूँ रे साले, मैं बोल रहा हूँ। अरे अंदर से आवाज कैसे आ रही है? अरे हराम के ढक्कन अंदर से नहीं रे, तेरे नीचे से आवाज आ रही। मारी नीचे से? आवाज तो ऊपर से आवे है, मारी नीचे से। मरी गए रे, मरी गए। ये भूकंप कहाँ से आ गई हो रे? लातूर से। तू कौन रे? मन ने डरा दियो? मैं डराने वाला, असलियत का पर्दा हटाने वाला तेरे गांव वाला रे।